ऋषभ मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई प्लीज फोन उठा लो ना। ऋषभ मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई प्लीज फोन उठा लो ना। ऋषभ मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई प्लीज फोन उठा लो ना। ऋषभ भाई, आपको रिंगटोन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपके नाम का अलग अलग डिज़ाइन में रिंगटोन बनाकर लाते रहेंगे। धन्यवाद।